हेलो एवरीवन। तो आज मैं अटेम्प्ट करने जा रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट जेसीआई स्किल टाइपिंग टेस्ट लीगल कंटेंट नंबर 11। ये टेस्ट मेंटोर की वेबसाइट है। तो देखते हैं कि इस टेस्ट में जो कि लीगल कंटेंट 11 नंबर है टेस्ट मेंटोर की वेबसाइट पे, इसमें मेरी कितनी स्पीड आती है। ओके, तो ये 10 मिनट का टेस्ट है, तो इसको फटाफट से एक बारी करते हैं कंप्लीट, और फिर मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मेरी स्पीड कितनी आई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो टेस्ट अटेम्प्ट किया है उसमें टोटल की स्ट्रोक्स थे 2985, और जो मैंने टाइप किए हैं वो है 2374। ग्रॉस स्पीड 47.48 है, और जो एरर परसेंटेज रहा है वो 0.97 यानी कि 3% से कम है। नेट स्पीड 47.02 एंड एक्यूरेसी 99.03। तो जो मार्क्स मिले हैं वो है 35। ठीक है, यहाँ पर क्वालिफाइड स्टेटस दिखला रहा है। ओके, सो थैंक यू।